हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज गाइस साल का लास्ट दिन है और हम अपनी बीस को वॉश करवाने जा रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा गंदी हो रखी है, हर साइड की मिट्टी मिट्टी लग रखी है। तो लेट्स गो गाइस। और ये अपना चूज़ा, इसको भी वॉश करवाएंगे गाइस आज। और पहले इसको वॉश करवाते हैं। लेट्स गो मूव। और उसके बाद चलते हैं और देखते हैं वहाँ पे जगह है कि नहीं है। तो लेट्स मूव गाइस। तो गाइस कल हम जाने वाले हैं काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। आप कल वाला ब्लॉग ज़रूर देखना और आज वाला भी ज़रूर देखना। आज मिलते हैं आपको घर। तो गाइस थोड़ा भी काट के भाई तो आपने बना रखा है। मैं भी ठीक करवाने वाला हूँ कुछ ही दिनों में। और उसके बाद पहले इसको वॉश करवाते हैं, उसके बाद ये बात चाहेंगे भैया ये हमें 3 दिन से भाई लाने में लगा के रखना है कि मैं इसको ठीक कर दूँगा। रखने को ठीक करेंगे, पता नहीं जॉब में जो टाइम नहीं है, नहीं तो फिर वो भाई कर रहे नहीं चाहते। सीधी बात है यार, नहीं तो उसको आता ही नहीं है। करना भी चाहते फिर उसको आता ही नहीं। वो पहले ही कह रहे थे इसको ठीक करने लगे यार। ऐसी बात तो है नहीं यार, ठीक है ना। देख रहे हो भाई। दो मिनट है बस में, 2 मिनट। रुकना है गोल्ड कुछ किसको क्या टाइम यार, रुक जाना। इसको ऊपर लगाना है, इसको ऊपर लगाना है। थोड़ा कम आइए शामी है, थोड़ा कम कर लेंगे आइए। ठीक है भाई जी, इधर सच्ची आ जाओ यार। डन है वीरे, शामी मुकाई देंगे 100% गारंटी। कल क्या है शीशे का केड़े दा ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪਵਾਣਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਪਵਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। शीशे टूटी भी है वो लीक और कहा गड्डी है वो फिटर जियां नट लगा टाइट करने शीशे 2 बार हुई।
यहाँ बहुत ज़्यादा सिस्टम है यार, थोड़ा साइड करके लगाते हैं इसको।